एक बहुत ही सिंपल योग है खास करके अस्थमा के पेशेंट के लिए आप इसको बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। जिन लोग को डकार वगैरह बहुत ज़्यादा आती है आप वहाँ पर भी प्रॉब्लम में यूज़ कर सकते हैं, और जैसे जिन लोग को होता है ना सांस की तकलीफ होती है आप वहाँ पर भी यूज़ कर सकते हैं। और कंटेंट बहुत ईजी है, इसमें कंटकारिया भटकटैया की जड़ है और उसमें जीरा और आंवला है। तो सफ़ेद जीरा लेना है और आंवला लेना है, इन सारे द्रव्यों का चूर्ण बना लेना है और उसमें मधु मिलाकर चाटन करना है। तो इससे जो होता है ऊर्ध्ववात दैट इज़ उद्गार डकार वगैरह जो आती रहती है, बेल्चिंग वगैरह की प्रॉब्लम जिन लोग को रहती है, जिन लोग को सांस फूलती वगैरह है, जिनको दमा की तकलीफ होती है, उन सब के लिए बहुत बढ़िया योग है। और सबसे बड़ी बात है बहुत सिंपल योग है, मतलब कंटकारी पड़ी हुई है, जीरा और आंवला पड़ा हुआ है। तो आप इसको यूज़ करिए। आपको पता है कि आंवला भी बहुत बढ़िया काम करता है, हमारे यहाँ रसायन है, जीरा इटसेल्फ दीपन पाचन है, और कंटकारी जो होती है श्वास व स्रोतस पर बहुत बढ़िया काम करती है। तो आप इसको यूज़ करके देखें।